in Upper Deep right now and abhi maine yahan se Upper Deep se nikal rahi hu Kailash ki taraf and I am very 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 excited to go Kailash to visit Kailash kyunki Kailash ko hamesha hum you know maine books mein dekha hai usko humne TV pe dekha hai is tarah jisupe aur I'm very very excited ki wo jab usko main real mein dekhungi to kaisa hoga aur abhi yahan se main taqreeban Upper Deep se nikal rahi hu एंड यहाँ पे मैं थोड़ी देर कैमरा वगैरह चार्ज कर रही थी बैठ के एंड यहाँ पे जो यूनिवर्स हैं ये स्कूल है यहाँ पे और बच्चियाँ यहाँ से छुट्टी करके आ रही हैं एंड लुक लाइक एलियंस पिछले आधे घंटे से मुझे ऐसे देख रही है जैसे मैं देख रही हूँ साइड से पाँव तक मेरे ऊपर मेरी बाइक को पे सारा कुछ गौर हो चुका है कि क्या है क्यों है उनको उर्दू नहीं आती है एक बच्ची को सिर्फ उर्दू आती है तो बड़ा मज़ा आया मुझे यहाँ पर बहुत अलग एक्सपीरियंस रहा सो इफ आई कैन शो अब यहाँ पे बच्चियाँ जो हैं इनको पिक्चर्स से मसला है कि डोंट टेक द पिक्चर्स बट मैंने इनके साथ पिक्चर्स नहीं ली एंड सी बाय द वे ये अपर दीर है और अपर दीर से मैं अभी इस वक्त निकल रही हूँ कैलाश की तरफ एंड वेरी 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 एक्साइटेड कि वहाँ पे कैसा होगा सब क्योंकि मैं कैलाश में स्टे भी करूँगी एक दो दिन के लिए बम्बूरियत का मेरा प्लान है एंड बम्बूरियत से आगे जो दो तीन जगह देखने वाली हूँ वहाँ तक का मेरा प्लान है सो लेट्स सी कैसी रहती है ये कैसा रहता है ये एक्सपीरियंस एंड लेट्स स्टार्ट द जर्नी यहाँ पे ये सब देख रही हैं तो ये आगे जो अंकल हैं वो भी खड़े हो चुके हैं बेचारे उनको भी समझ नहीं आई ओह माय गॉड इतने सारे ज़बरदस्त एक्सपीरियंस रहे हैं बट दिस वन इज़ द मोस्ट आई थिंक अमेजिंग और बहुत मेमोरेबल इस तरह से बेचारे करी थी एंड थैंक यू सो मच ये क्या है शुक्रिया अब कैरी नहीं होकर उठा नहीं पाऊंगी ना उठाऊं कैसे मैंने चलानी है बाइक इज ऑफरिंग मी स्नो मैंने पीछे पानी मांगा था तो उसने यहाँ स्नो ला के मुझे दे दी थी पानी पर शुक्रिया बाइक चलानी है ना मैंने बाय बाय
لواری ٹنل کے پاس بالکل. اور کیا میں اب یہاں پہ آپ کو بتاؤں, یہاں پہ مسئلہ یہ ہے کہ یہ لواری ٹنل ہے یو کین سی, اور یہاں پہ پہلے کہہ رہے ہیں کہ آپ کو پرمیشن لینی ہے جی پہلے پتہ نہیں کس سے, تو اسے بائک کے اوپر جو ہے آپ کو جانے کی پرمیشن نہیں ہے. تو آپ ایسا کریں یہ بائک جو ہے اپنی ڈالے کریں ہیں جی, ان کے اوپر بک کرایا جائے, ان کے اوپر بائک اپنی بک کروائیں اور تب آپ کو جانے کی پرمیشن ملے گی. مطلب بائک چلا کے آپ کو جانے کی پرمیشن اس کے اوپر نہیں ملے گی. سو ابھی تقریباً 10 منٹ ہو گئے یہاں پہ کھڑے ہیں, پیچھے کافی لمبی لائن لگ چکی ہے, لوگ ابھی آ رہے ہیں مزید, کیونکہ یہ لواری ٹنل جو ہے اس کا یہ سین ہے کہ پہلے ایک طرف سے رستہ صاف کرواتے ہیں اور اس کے بعد ان کو ایک طرف سے رستہ صاف کرواتے ہیں تو دوسری سائڈ سے آنے کی پرمیشن دیتے ہیں, پھر ایک سائڈ سے روکتے ہیں دوسری سائڈ سے آنے کی پرمیشن دیتے ہیں, یہ سین ہے. اور حالانکہ ابھی میرے نالج کے مطابق ابھی کچھ دن پہلے یہاں پہ کچھ لوگوں کو بائک کے اوپر گزرنے کی پرمیشن انہوں نے دی بھی ہے, لیکن ابھی شاید میں اکیلی ہوں تو ایک تو ویسے اس طرح کا اور اب اکیلی ہے, پیچھے کوئی ہے سو ہیر یہ سین ہے. تو لیٹس سی ابھی آگے جانے کی پرمیشن ملتی ہے کہ نہیں. ویل جو دوسرا راستہ ہے وہ تقریباً ٹائم ہی زیادہ لے گا, 3 سے 4 گھنٹے کا راستہ ہوں گا, ابھی مشکل تھوڑا اس کا جو ٹریک ہے وہ تھوڑا ٹف ہے, لیکن اگر لواری ٹنل سے جایا جائے تو وہ ٹھیک ہے, 30 منٹس آئی تھنک 20 منٹس, ابھی مجھے آئیڈیا نہیں ہے, آگے میں ویڈیو بناؤں گی تو جاتی ہوں تو پھر دیکھتے ہیں. اچھا یہاں سے میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ اگر یہ پکچر آپ کو نظر آ رہی ہو ہی ہو, لواری ٹنل کے سامنے جا رہے ہیں, چترال جو ہے یہاں سے تقریباً 80 کلو میٹرس ہے, ایون جگہ جو ہے وہ یہاں سے 60 کلو میٹر, اور دروش جو ہے 37 کلو میٹر ہے, اور مجھے ابھی جانا ہے کیلاش کی طرف جو کہ چترال سے تھوڑا سا پہلے ہی ٹرن لینا پڑے گا مجھے کیلاش کی طرف جانے کے لیے. سو لیٹس سی یہاں پہ ابھی ویٹ ہو رہا ہے تو ابھی کیا ڈرامے بازی ہوتی ہے یہاں پہ دیکھتے ہیں مزید. موسم بڑا زبردست ہوا ہے یہاں پہ سی, کہہ رہے ہیں پہلے اسلام آباد کال کریں, پہلے کہاں پنڈی کال کریں اور پہلے پرمیشن لیں پھر آپ کو جانے کی پرمیشن ملے گی. لیٹس سی کیا کرتے ہو تم بھائی, شکریہ آپ کا بہت, اللہ حافظ. لاہور سے موٹر سائیکل پہ؟ ہاں جی. کدھر جا رہے ہیں؟ کیلاش چترال. آرام آرام سے جانے سے جی جی, ڈونٹ یو وری, جاؤ. شکریہ, اللہ حافظ. آرام آرام سے. سو یس گائز, فائنلی آئی گاٹ دا پرمیشن لواری ٹنل سے جانے کی اور لیٹس اسٹارٹ دی جرنی. پیچھے سے ہارن مار رہے ہیں جی, جلدی جائیں, سیٹی بجا رہے ہیں, سوری. The most beautiful road that I have ever seen.
परमिशन मिल गई तो मैं पूरे इस क्रॉस करते हुए इसकी सारी वीडियो बनाऊंगी. एंड सच अ वंडरफुल वंडरफुल एक्सपीरियंस. इसके अंदर सर्दी भी मुझे बड़ी लग रही है और ये नया मैंने अभी रिसेंटली ओपन हुआ है और ये पर डीर कोच ड्राल से मिलाता है और ये बहुत ही ज़बरदस्त प्रोजेक्ट है. आई थिंक इस इलाके के अंदर बहुत डीर पीछे भी रोड के ऊपर अभी काम हो रहा है क्योंकि अभी सीज़न ऑफ है, अभी लोग उतना टूरिस्ट जो है इस साइड पर नहीं आ रहे तो पीछे भी काम हो रहा है एंड होपफुली को भी जल्द हो जाएगा. और स्पेशली ईजी जो प्रोजेक्ट है लवारी टनल का, इसको कंप्लीट करने के बाद अब टूरिज़म इस इलाके के अंदर इंशाल्लाह ताला बहुत ज़्यादा कंट्रोल होगी और यहाँ के लोग जो हैं वो इंशाल्लाह ताला अपने पांव पे जल्द खड़ा होंगी. उनकी जब टूरिज़म आएगी तो इसका मतलब है हर चीज़ लोगों को इनका लिविंग स्टैंडर्ड जो है वो बेहतर होगा, सोचने का अंदाज़ बेहतर होगा और हर चीज़ यहाँ पर बेहतर आएगी, बिजनेस यहाँ बढ़ जाएगा. सो जो मुताज एक है इन इलाके इस इलाके के अंदर अभी पैसा पैसे की कमी है वो काफ़ी हो जाएगी इंशाल्लाह. सो वंडरफुल अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत ही ज़बरदस्त एक प्रोजेक्ट है क्योंकि और मैं जा रही हूँ. सो स्पीड मैंने बहुत नॉर्मल रखी हुई है तो मैं 40 की स्पीड पर जा रही हूँ क्योंकि पीछे बोला है पुलिस ने कि आपने स्पीड बहुत स्लो रखनी है. और थैंक यू, आप इंजॉय द ट्रिप. देख सकते हैं और
थैंक यू सो मच, बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है और मुझे बहुत मज़ा आया. मैं 6 दिन से ट्रैवलिंग पे हूँ पर ये इतना ज़बरदस्त, बहुत ही ज़बरदस्त ये काम हुआ है और टूरिज़म भी इस पर बहुत प्रमोट होगी इस इलाके में इंशाल्लाह. अभी मैं जाऊँगी कैलाश, कैलाश में कुछ देर रुकूँगी फिर चित्राल की तरफ. मैं लाहौर से ही. जज़ाकल्लाह है, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़. कहाँ से? लाहौर से. लाहौर से जी. किधर? चित्राल की तरफ कैलाश. जी मोबाइल नंबर क्या है? कौन सा नंबर? ये आगे भी लिखा हुआ है, पीछे भी लिखा हुआ है. अकेले आए? हाँ जी. चौहत्तर चौवन क्या है? नॉर्थ बस. थैंक यू सो मच सर, बहुत शुक्रिया. दूसरी साइड है जहाँ पे लोग दे आर वेटिंग टू गो. देखिए किस तरह होता है कि लवारी टनल की एक साइड जो है जब इनको ओपन करते हैं तो दूसरी साइड पे लोगों को वेट करना पड़ता है. तो दिस इज अदर साइड जहाँ पे दे आर जस्ट वेटिंग टू ओपन एंड देन विल गो. एंड अभी ये जब इस साइड से ओपन हो जाएगी तो फिर उस साइड से बंद हो जाएगी. ये सीन है जी लवारी टनल. अभी मैंने जो है लोहारी टनल जो है क्रॉस किया और मैं यहाँ पे खड़ी हूँ. जैसे कि आप देख सकते हैं सामने ये लोहारी टनल आगे है अपना 1.9 किलोमीटर. मैं अभी वीडियो फ़ौरन इसलिए रिकॉर्ड करी थी कि शायद बाद में जो मेरी फीलिंग्स हैं या जो मेरे अंदर अभी कुछ था मैं शायद इस तरीके से बाद में एक्सप्लेन नहीं कर पाऊँ. सीरियसली जो लोग ये मेरी वीडियो देख रहे हैं इनमें से जितने लोग जिन्होंने ये सब अभी नहीं देखा मैं आप सबसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करती हूँ आप बाहर निकलें और अपना पाकिस्तान देखें. वी आर जस्ट ब्लेस्ड के हमारे पास क्या क्या है. अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास नेचर है. मैं अभी सामने दिखाऊं जो व्यू था यहाँ पे से, यहाँ पे ऐसे व्यू हैं, इतनी खूबसूरत नेचर है यहाँ पे. और जो ये लोहारी टनल अभी जो प्रोजेक्ट कम्प्लीट हुआ है आई थिंक इट्स अ वंडरफुल वंडरफुल प्रोजेक्ट. जिस तरह से लोगों ने यहाँ पे ट्वीट किए हैं सिर्फ मैं कह सकती हूँ कि थैंक यू सो मच. आई एम जस्ट ओवरवेल्म्ड एंड अभी बाहर निकली हूँ तो आप मैं वीडियो अब बाद में देखेंगे भी आप. अभी जैसे बाहर निकली हूँ तो मुझसे पूछ भी रहे कोई मसला तो नहीं हुआ बेटा, चाय पियेंगी पानी पियेंगी. सो जिस तरह से लोग रिस्पेक्ट देते हैं यहाँ पे मेरे ख्याल में कि इससे ज़्यादा कोई सेफ्टी के हवाले से जो सेफ मुल्क है जहाँ पीस की हम बात करते हैं इससे ज़्यादा नहीं है. आप मुझे देखिए, मैं आपके सामने एक एग्जांपल हूँ. मैं अकेली हूँ इस वक्त, लिटरली मेरे साथ नो वन इज़ विद मी राइट नाउ एज यू कैन सी. अकेली हूँ मैं इस वक्त बिल्कुल और ये सारा कुछ है. तो हम कैसे कह सकते हैं कि हमारा मुल्क सेफ नहीं है या यहाँ पे मसले हैं? हाँ, अगर आप प्रोटोकॉल करेंगे, गाड़ियाँ आगे पीछे लगाएंगे तो फिर मैं कुछ नहीं कह सकती. मैं तो ऐसे ही विदाउट प्रोटोकॉल ही घूमती हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक हर जगह पर बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट भी देते हैं, दिलवाते हैं. और मेरे पाकिस्तान के लोग, यहाँ के KPK के लोग, मैं जो यहाँ पे मेरा एक्सपीरियंस रहा ज़बरदस्त. सो
थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच. और इतना मज़ा आया मुझे वो टनल क्रॉस करते हुए ना, कि एक तो ये लोअरी टनल और उसके बाद एक मैंने क्रॉस किया था अत्ताबाद जो हुंजा में आता है, ये उससे भी चूँकि बड़ा है और ये अभी अभी नया ओपन भी हुआ है, तो ये इतना मज़ा आ रहा था. मैं सिर्फ जैसे मैं रो रही हूँ, पता नहीं क्यों इतना दिल को वो लग रहा था सारे मोमेंट्स. उसको बड़ी स्पीड में नॉर्मल पे आई हूँ, सो उसको क्रॉस करते हुए मुझे बहुत मज़ा आया. और प्लीज़ आप लोग घरों से निकले, अपना पाकिस्तान देखें, अपनी चीज़ों को प्रमोट करें, आप अपना पाकिस्तान देखें, अपने अच्छा जो चेहरे हैं अपने कंट्री के उनको देखें. सो थैंक यू सो मच हिप के, थैंक यू पाकिस्तान, पाकिस्तान जिंदाबाद. और अभी मैं जा रही हूँ आगे खलाश की तरफ, एंड आई स्टे देयर फॉर टू नाइट्स, देन